मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि मैं अपने घर और किचन को बहुत अच्छे से साफ़ सुथरा रखूं, ऑर्गेनाइज रखूं। तो मैं बीच बीच में हमेशा साफ़ सफाई करती रहती हूँ। मुझे जैसे ही टाइम मिलता है और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें हटा के मुझे साफ़ कर लेना चाहिए, जैसे काउंटर के रैक्स हैं, तो ये सारी चीज़ें ना मैं करती रहती हूँ। जैसे मेरा काम हो गया तो मैं कुछ ना कुछ साफ़ करती हूँ। और इन छोटी छोटी सफाई को अगर आप करते रहेंगे तो आपका जो किचन है, आपका जो घर है, कोई भी कमरा कभी भी गंदा नहीं होगा। और बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई फिर आपको कभी भी नहीं करनी पड़ेगी। जैसे डीप क्लीनिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है अगर आप ये छोटी छोटी क्लीनिंग डेली करते रहें। तो कई सारे लोग कहते हैं कि